चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आप देख सकें। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिच चैनल। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पाव भाजी, जो मुंबई का फेमस डिश है। आलू लेंगे 4, इस तरह हम इसको काट लेंगे और फ्लावर लेंगे। 4 टमाटो ले लेंगे, इसको इस तरह हम चॉप कर लेंगे। 4 मीडियम साइज ऑनियन ले लेंगे, प्याज ले लेंगे और इसको इस तरह चॉप कर लेंगे। शिमला मिर्च ले लेंगे हम, कैप्सिकम, इसको इस तरह बारीक काट लेंगे। लाल मिर्च 2 टेबल स्पून पाव भाजी मसाला, मटर 1 कप, अदरक लहसुन का पेस्ट 1.5 चम्मच, आधा चम्मच हल्दी, बटर लेंगे हम 100 ग्राम, धनिया पत्ती और आधा चम्मच जीरा ले लेंगे। इसमें अपने पोटैटो डाल देंगे, फ्लावर डाल देंगे, टमाटो डाल देंगे, मटर डाल देंगे और सॉल्ट अपने टेस्ट के हिसाब से आप डालेंगे और 1 ग्लास पानी, या उससे ज़्यादा भी आप डाल सकते हो। और मीडियम फ्लेम पर हम इसको बंद कर मीडियम फ्लेम पर 2 सीटी ले लेंगे। इस तरह हम मीडियम फ्लेम पर, देखिए हमने इसको 2 सीटी ले लिया है। अब इसको हम ओपन कर लेंगे। देखिए, हम चाहे तो इसमें ही मैश कर सकते हैं या फिर अलग बर्तन में इसको निकाल लेंगे इस तरह और फिर मैश कर लेंगे। इस तरह हम अलग बर्तन में निकाल कर इसी तरह हम इसको मैश कर लेंगे। हमारा पानी थोड़ा थोड़ा रह गया है, आप चाहे तो पूरा पानी ड्राई सुखाकर भी नीचे उतार सकते हैं। देखिए इस तरह हम मैश कर लेंगे। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। गैस ऑन करेंगे, इस पे हमारा बर्तन रखेंगे, इसको गर्म होने देंगे, ऑयल डालेंगे। मैं आधा ऑयल और आधा बटर यूज कर रही हूँ, आप चाहे तो पूरा बटर यूज कर सकते हैं। अब इसमें हम हमारा जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद हम ऑनियन डाल देंगे। हम हमारे प्याज को नरम होने तक 2 से 3 मिनट तक भून लेंगे। इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसकी कच्ची स्मेल जाने तक हम इसको 1 मिनट तक भून लेंगे। अभी हम इसमें हमारा कैप्सिकम, शिमला मिर्च डाल देंगे। इसको भी नरम होने तक हम भून लेंगे। 2 मिनट हमने शिमला मिर्च को पका लिया है। अब हम हमारा हल्दी पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और पाव भाजी मसाला डाल देंगे और इसको मिला लेंगे और 2 से 3 मिनट और पकाएंगे। देखिए हमने इसको 2 से 3 मिनट भून लिया है। अब हमारा वेजिटेबल्स जो हमने मिक्सर किया था वो डाल देंगे और सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट हमने वेजिटेबल उबालने में भी डाला था, अब ध्यान से टेस्ट कर सॉल्ट डालेंगे। देखिए इसको 5 से 10 मिनट हम बंद कर हमारा ढक्कन ढककर इसको पका लेंगे। हम दूसरे गैस पर इसको पका लेंगे और यहाँ हमारा ये गैस पर हम हमारा पाव तल लेंगे। तवा गरम हो गया है, हम हमारा बटर इसमें डाल देंगे और इसमें पाव भाजी मसाला डाल देंगे
फिर हमारा पाव ले लेंगे इस तरह और हम इसको इस तरह, अब देखिए इस तरह हम इसको सेक लेंगे। देखिए पाव भाजी रेडी हो गई है। हम लोग धनिया पत्ती से इसको इसमें डाल देंगे। देखिए अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए हमारी पाव भाजी रेडी है।